तो ये की वर्ड्स हैं एंड इनकी ये घर के चावल जो बचे हुए थे वो खा रही है। इसे आज फिर अंडा दिया ये नई मुर्गी जो इसकी। कितनी है? 1 2 3 4 5 6 मुर्गियाँ, एक मुर्गा, 7। ये बर्ड जो है रूम से निकाल के हम नीचे ले आए। सबसे पहले वाला बच्चा है। इसको अलग पेज में कर दिया है। इधर आओ। जो पता नहीं ये है कि नहीं है। ये वाला क्यों हिल रहा है? नूर इधर देखो, बाय बाय बोल दो, अल्लाह हाफिज़। आप भी अल्लाह हाफिज़ बोल दो, कह दो अल्लाह हाफिज़।